जब हम रीसेट करेंगे ना तो ये पैनल जो है ऑफ हो जाएगा, फिर बाद में ऑन हो जाएगा। रीसेट हम क्यों करते हैं दोस्तों? जब कोई डिवाइस काम नहीं करता, जैसे कभी रॉन्ग डिवाइस चला जाता है, कभी बैड आंसर चला जाता है, कभी नो आंसर चला जाता है, तो इस कंडीशन पे हम इसको रीसेट कर देते हैं। मोबाइल भी हैंग करता है ना, उस तरह से ये भी हैंग करता है कभी कभी, तो ये समझिए हैंग करता है। तो इसको अभी हम आपको दिखाते हैं, रीसेट करते हैं।